Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. हाँ हेलो। हेलो। हाँ गौरव आया क्या? हाँ बोले, क्या बोल रहा था? तूने ग्रुप पे टेक्स्ट डाला था ना खेलने का आज। हाँ तो मैं क्या बोल रहा आज संडे है ना, तो फिर क्रिकेट खेलते ना। हाँ हाँ, पर बारिश नहीं होगी ना? अरे नहीं गिरेगा बारिश। आई एम अ प्रेडिक्टर ब्रो, मेरे को तो पता ही है। हाँ तू है भाई, पर अब क्या कर सकते हैं। हाँ तो फिर आई मैं बोलता है ना फिर प्रेडिक्ट करके। हाँ वो संभाल ले बस। हाँ तू बैट और बॉल का बंदोबस्त कर फिर तब तक। हाँ तो ठीक है, मेरे पास बैट है, मैं बैट लेके आ जाता हूँ। सुन सोहम सुन, तू बॉल लेके आ। हाँ लड़के लोग को लेके अपने ग्राउंड पे फिर खेलते, आज मैच लगाते फिर। हाँ बॉल लेके आ जा, 10 मिनट में ग्राउंड पे मिलते सब लोग। ठीक है चल। ठीक है चल। हाँ चल। क्या करूँ हाँ। Today, too many questions. I am not understanding how should I play. Let's start by diagram. First check the climate. Let's make an equation. A is equal to B plus C. Let's check the climate outside with the binoculars. Same. हाँ हेलो गौरव। हाँ सुन, अरे बारिश नहीं गिरने वाला है, मैंने अब भी देखा। हाँ सब हो गया है, आज नहीं है अपने एरिया में बारिश। हाँ तो फटाफट ग्राउंड पे आ जा, क्या मैं निकल रहा है अभी घर से। हाँ ठीक है, बैट लेके और। हाँ चल। अरे लाव ना पटकन।